भाई की हाल है? ठीक है। अच्छा, साजिद अली नाम है मेरा सर। उस तो बाद 1984 मेरी पैदाइश है, 5वां महीना में 6 तरीक है। ठीक है। तो उस तो बाद तुहानू काम करके बहालने अपना फैक्ट्री दे विच ते जिहड़े तुहाडे भाई ने उन्होंने मूवी भेजो तो फिर जिहड़ा तुहानू दस्सिया जे की हिसाब है। ठीक है ना सर भाई? काबा ने बसा ट्रकां जिहड़ियां भेजियां मैं चूड़ी पा के बहाल लगा तुहानू। चूड़ी चूड़ी तुहानू बहालने आ, देखो जेड़ा कि इत्थे बनाने आ माल। इधर मशीन है, चूड़ियाँ पाई दी ने, माल है स्टार्ट करो। मुदस्सर भाई है सेंटर बोल्ट है, यह खराद मशीन है। ठीक है। इन्हों के सिर जो साफ करने हैं। यह सिर बनाने जो बसा ट्रकों का स्पेयर पार्ट है। ठीक है। पीस है जोड़ के मुदस्सर भाई है, पीस टुटा है, जोड़ के तुहानू मैं बहालना वैल्डिंग वाला काम। ठीक है। तो लो जी, पीस वैल्डिंग किया। ठीक है। मजीद उंज जिस तरह का भी काम है इंशाअल्लाह ही सही करांगे। तो बाकी तुहाडे सामने ये फैक्ट्री च लगे हुए हैं करने, फिर उस तरह का जो हिसाब होएगा उस तुसीं दस दे के